तो दोस्तों चलिए इसको कर लेते हैं साउंड टेस्ट। तो उसको करते हैं कनेक्शन। चलिए। हेलो दोस्तों, तो मैं हूँ अंशु आचार्य और फिर से आप सभी लोग को स्वागत है। तो बहुत दिन बाद मैं आ चुका हूँ आप सभी लोग के लिए एक वीडियो लेकर। तो एक्चुअली मैंने थोड़ा सा क्या बोलूँ, थोड़ा सा पर्सनल थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा था, तो इसलिए बहुत दिन वीडियो नहीं ला पाया। उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो मैंने सोचा कि आज से फिर से शुरुआत की जाए इस वीडियो को, फिर से अपलोड करूँगा, रोज़ ट्राई करूँगा। तो आज एक अनबॉक्सिंग वीडियो करने वाला है। अनबॉक्सिंग वीडियो किसका? आहूजा का 60 वाट यूनिट का। 60 वाट यूनिट का जो ड्राइवर यूनिट है, क्योंकि मेरा जो पियानो का 60 वाट का जो था ड्राइवर यूनिट, उसका एक प्रोग्राम में जाके वो कच चुका है। क्या बोलूँ, ख़त्म। उसको मैं 2 बार रिपेयर किया, 2 बार उसका कोयल चेंज किया, लेकिन नहीं, कोई काम नहीं आया। तो मैंने सोचा ठीक है, एक आहूजा के ही ले लेता हूँ, उसके साथ वीडियो भी हो जाएगा अनबॉक्सिंग का। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। देखिए, इसका एमआरपी मुझे पड़ा 1780 रुपया और मुझे डिस्काउंट देके मिला 1500 रुपये। ये देखिए जीएसटी बिल। जी तो दोस्तों करते हैं इसको अनबॉक्सिंग। सबसे पहले तो आपको जीएसटी बिल दिखा दूंगा साथ में कितना पड़ा। तो देखिए, ये ड्राइवर में हमारे लोग का, उसके साथ मिला मैनुअल, यूज़र मैनुअल मिला आप लोग को। तो इसको कर देते हैं यहाँ पे साइड पे। और ये देखिए ड्राइवर वगैरह, ये देखिए मोबाइल तो दीजिए मुझे। ये देखिए ड्राइवर। तो इसको पीछे के साइड देखते हैं। ये देखिए आहूजा का 60 वाट। तो इसको करेंगे अभी साउंड टेस्ट। तो चलिए। तो दोस्तों चलिए इसको कर लेते हैं साउंड टेस्ट। तो उसको करते हैं कनेक्शन। चलिए। देखिए कनेक्शन तो वहाँ पे हो चुका है। तो अभी चलिए एक एनसीएस का सॉन्ग लगाते हैं ताकि कॉपीराइट ना आ जाए। मैंने बहुत सारा साउंड टेस्ट का वीडियो बनाया वहाँ पे। तो चलिए करते हैं साउंड टेस्ट। ये देखिए मेरा पहला वाला जो ड्राइवर यूनिट था, ये देखिए इसका 6-7 साल हो चुके हैं। उसके बाद जाके ख़राब हुआ। अभी देखते हैं इसको रिपेयर कर सकते हैं कि नहीं। अगर रिपेयर हो गया तो ठीक, एक हॉर्न लगा के इसको भी यूज़ करेंगे हम लोग। अगर ठीक नहीं होता ऐसे इसको रहने देते हैं। पहले वाला यूनिट को खोल के इसको लगा दिया। देखिए एक व्यू इसका। देखिए पहले वाले यूनिट को खोल दिया। हेलो दोस्तों, तो आप सभी लोग ने साउंड टेस्ट देख चुका है। तो कैसा लगा साउंड टेस्ट ज़रूर कमेंट करके बताएगा। तो आज के लिए इतना ही है। और हाँ, एक छोटा सा ब्लॉग आने वाला है। दुर्गा पूजा का जो भसानी, 10वें दिन का थोड़ा सा प्रोग्राम था मेरा। मेरा साइड नहीं, दूसरों का एक सेट है, उसको मैं थोड़ा ऑपरेट किया। तो चलिए उसका ही एक थोड़ा सा छोटा मोटा ब्लॉग आने वाला है नेक्स्ट वीडियो। तो चलिए
आज के लिए इतना ही। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं एक नया वीडियो पे।